सो हेलो हाय वेलकम बैक गाइस, माम ऑटोमोबाइल्स में आपका स्वागत है। हमारे पास गाड़ी है मारुति सुजुकी आर्टिगा। कस्टमर की कंप्लेंट है कि गाड़ी में कभी कभी इंजन चेक की लाइट आती है। गाड़ी को करते हैं स्कैन करके चेक करके दिखाते हैं आपको किस चीज़ का फॉल्ट आ रहा है इसमें। हमने वैसे डायग्नोस किया है तो इसमें थ्रोटल बॉडी की प्रॉब्लम है। थ्रोटल बॉडी को इसकी क्लीन कर रहे हैं। थ्रोटल बॉडी को हमने क्लीन कर दिया है। बाकी स्कैनर लगा कर अभी देखते हैं थ्रोटल का फॉल्ट आ रहा था या नहीं। उसे फॉल्ट को क्लियर कर देंगे अगर आ रहा होगा तो। अभी चेक कर रहे हैं हम। ये देखिए अभी स्कैनर लगा रखा है हमने, गाड़ी हो रही है स्कैन। ऑटोमेटिक स्कैन करेंगे। अभी देखिए सिस्टम स्कैन हो रहा है पूरा गाड़ी का। फॉल्ट दिखा रहा है देखिए। अभी ईसीएम में चेक करते हैं किस चीज़ का फॉल्ट आ रहा है। रीड डीटीसी करेंगे। ये देखिए थ्रोटल पेडल पोजीशन सेंसर स्विच ए बी वोल्टेज कोरिलेशन का फॉल्ट आ रहा है हिस्ट्री में, क्योंकि हमने थ्रोटल बॉडी इसकी बढ़िया से क्लीन कर दी है। फॉल्ट चला गया है। अभी गाड़ी को करते हैं रीसेट करने के बाद फिर उसके बाद इसको गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे। अभी जो फॉल्ट आ रहा है इन फॉल्टों को क्लियर कर देते हैं, फिर उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। गाड़ी में कस्टमर की कंप्लेंट है कि गाड़ी में जब ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक में आवाज़ आती है। तो चारों डिस्पैड चेक करेंगे, इसके पीछे के ब्रेक शू, आगे के डिस्पैड खोलेंगे, चेक करेंगे किस चीज़ का फॉल्ट है, उसे भी डायग्नोस करेंगे। सो गाइस पीछे के ब्रेक शू हमने खुलवा दिए हैं। ये देखिए ब्रेक शू की कंडीशन कुछ इस तरीके से है। ब्रेक शू क्लीनिंग करा रहे हैं बढ़िया से इसके। फिर अगले के आगे के डिस्पैड खोलेंगे। डिस्पैड खोल के चेक करते हैं आगे के डिशों की क्या कंडीशन है। हमें इसकी डिशों में प्रॉब्लम लग रही है। इसकी ब्रेक की डिशें खोलेंगे। ब्रेक की डिशें खोल के रूटर जो होते हैं उन्हें हम खराद मशीन पे भेज के उन्हें रिपेयर कराएंगे। रिपेयर करके लगाएंगे क्योंकि उनमें लाइनिंग आ जाती है जिसकी वजह से ब्रेक नॉइज़ करते हैं। देखिए अभी अगले डिस्पैड खोल रहे हैं। डिस्पैड खोल के अभी चेक करते हैं क्या आगे ब्रेक में प्रॉब्लम है। ये देखिए अभी खुल रहा है। ये टायर खोल लिया हमने। ये देखिए काफ़ी लाइनिंग आ गई इसके अंदर, ऊंचा नीचा हो रहा है। तो इसे खराद मशीन पे भेजते हैं रिपेयर कराने के इसके रूटर को रिपेयर करा के फिर उसके बाद इसमें डिस्पैड लगाएंगे। ये देखिए अभी लेफ़्ट का टायर खोलते हैं। लेफ़्ट का टायर भी खोल लिया हमने। ये देखिए अब रूटर हमारे खराद मशीन पे भेज दिए हमने। ये देखिए अभी हमारा रूटर आने वाला है रिपेयर होकर, लगा के दिखाएंगे आपको। सो ये देखिए गाइस ब्रेक डिस्क रूटर हमारे आ गए हैं रिपेयर होकर। ये देखिए कुछ इस तरीके से हो गए हैं अभी। ये पहले खूब लाइनिंग आ रही थी इसके अंदर, अब इसमें ब्रेक काफ़ी अच्छे लगे हैं। ग्रिपिंग अच्छी हो जाएगी ब्रेक की और ब्रेक में आवाज़ भी नहीं आएगी। तो वर्क